तो चुन लेगी थोड़ा भाप, सर्दी ठीक हो जाएगा ना बेटा। बाबू ले लो, चुन्नू। ले लो, सर्दी थी ना आज, चुन को नेबुलाइजर लग रहा है, थोड़ी सी सर्दी हो गई थी और कफ जमा था। मम्मी बेटा नेबुलाइजर दे रही बेटा है। बेटा बच्चा। पहले से बेटर है, हम लोग ने सुबह दवाई पिलाया अरे था। मेरा बच्चा एक्टिव हो गई है मेरा थोड़ी बाबू सी एक्टिव तो। है, हाँ। थोड़ा खाना भी खाई, हाँ, दोपहर में खाना नहीं खाई थी चुन्नू। ले लो ले लो, चिपको आ रही थी ना, भाप से अच्छे हो जाओगे मेरा बेटा। ये अच्छे इतना से ले रही अच्छा है, बच्चा देखो। मेरा। चुन्नू बहुत अच्छा बच्चा है मेरा। ले रही कि नहीं अंदर। हो गया बाबू बेटा। थोड़ा सा थोड़ा